वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज के चैलेंज में मैं लेकर आई हूँ ये राजमा चावल एंड ये सैलेड। तो ये मैंने खुद से घर पे ही बनाया है, बहुत टेस्टी राजमा है ये। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो जैसा कि आपने देखा, ये मैंने सारा फिनिश कर लिया। ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बने थे। तो अगर आपको राजमा चावल पसंद है तो प्लीज़ इसके लिए एक लाइक कर देना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर भी करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।